Good morning, students. Welcome to OnlineTyari. I am Soma Datta and today I will be discussing conjunctions. The conjunction is one of the parts of speech. The knowledge of conjunction is very essential as it is an important part of sentence connectors in solving various questions asked in the exam. So, in order to score good marks, it is very essential to understand its concept. So, let's start. The very first question that will pop into our mind is, what are conjunctions? So, let's see what are conjunctions. So, on your screen, the definition of conjunction is displayed. कंजंक्शन या संयोजन के शब्द क्या है? तो कंजंक्शन एक ऐसा शब्द है जो दो या दो से अधिक शब्दों, वाक्यांशों या खंडों को जोड़ता है। यह शब्दों, वाक्यांशों या खंडों को इस तरह से जोड़ता है कि वाक्य के विभिन्न हिस्सों के बीच निश्चित संबंध स्थापित होता है और यह वाक्य के विचारों को भी बताते हैं। जैसे इस सेंटेंस को सुने, आई एम टीचिंग इंग्लिश सो दैट इट विल हेल्प इन योर प्रिपरेशन। मैं आपको इंग्लिश पढ़ा रही हूँ ताकि आपको प्रिपरेशन में मदद हो जाए। तो इस सेंटेंस में कंजंक्शन है सो दैट, जो कि दो क्लॉजेस को जोड़ रहा है। वो दो क्लॉजेस कौन कौन से हैं? आई एम टीचिंग इंग्लिश एंड इट विल हेल्प इन योर प्रिपरेशन। ये दो क्लॉजेस है जो कि कंजंक्शन सो दैट जोड़ रहा है। ओके, एंड इन दोनों क्लॉजेस को जोड़ के ये कंजंक्शन जो आइडिया या मैसेज इन सेंटेंसेस में दे रहा है वो भी कन्वे हो रहा है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है when it joins two words, जब कंजंक्शन दो शब्दों को जोड़ते हैं। तो आइए देखते हैं कंजंक्शन दो शब्दों को कैसे करके जोड़ते हैं। When you go to Kolkata, you must try fish and sweets. So, यहाँ पे and कंजंक्शन है और यहाँ पे ये कौन से दो शब्दों को जोड़ रहा है? fish and sweets. ओके, तो इस तरीके से एंड कंजंक्शन इन दोनों शब्दों को जोड़ रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है when it joins two phrases। तो यहाँ पे देखते हैं कैसे करके एक कंजंक्शन दो phrases को ज्वाइन करता है। इस सेंटेंस को पढ़ें। My book is either on the table or in the book holder। तो यहाँ पे दो कंजंक्शन क्या है? either and or। ईदर और ये कंजंक्शन है, तो ये दो फ्रेजेस को जोड़ रहा है। तो यहाँ पे वो दो फ्रेजेस कौन कौन से हैं? यहाँ पे वो फ्रेजेस हैं ऑन द टेबल, इन द बुक होल्डर। दिस आर दी टू फ्रेजेस दैट द कंजंक्शन ईदर और इज जॉइनिंग। एंड नेक्स्ट एग्जाम्पल इज व्हेन इट जॉइंस टू क्लॉजेस, जब ये दो क्लॉजेस को जोड़ते हैं। इससे रिलेटेड मैंने आपको पहले एक एग्जाम्पल दिया, I'm teaching you English so that it will help in your exam। यहाँ पे और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। Ravi went to school to see the principal, but he wasn't in his office। तो यहाँ पे कौन सा कंजंक्शन है? यहाँ पे but is a conjunction और ये किन दो क्लॉजेस को जोड़ रहा है? पहला क्लॉज है Ravi went to school to see the principal। So this is the first clause। दूसरा क्लॉज कौन सा है? He wasn't in his office। This is the second clause। तो देखा आपने इन एग्जाम्पल्स के द्वारा कैसे कंजंक्शन दो शब्दों, दो फ्रेजेस या दो क्लॉजेस को कैसे करके जोड़ता है। Now let us see the different types of conjunction। Okay, so there are four types of conjunctions। Now what are those four types of conjunctions? First is coordinating conjunctions, second is subordinating conjunctions, third is correlative conjunctions, and fourth is conjunctive adverbs। So these are the four kinds of conjunctions. In this video, I will be discussing coordinating and subordinating conjunctions. In my next video, I will discuss the next two types. So for more new updates in English, please press the bell icon and subscribe OnlineTyari। Now, let's understand what is a coordinating conjunction. So, it says
कोऑर्डिनेट मीन्स इक्वल इन रैंक, इसको समझने की कोशिश कीजिए। कोऑर्डिनेट मीन्स इक्वल इन रैंक, जिनकी पोजीशन बराबर की है। मेरी, जैसे कि मैं एक टीचर हूँ, स्कूल में भी जो टीचर पढ़ाते हैं हमारी पोजीशन बराबर की है, इक्वल इन रैंक। टीचर, human being with human being, animal with animal, like this. Okay, so coordinating conjunction is used when you want to give equal importance to two main clauses. जब आप दो main clauses को equal importance देना चाहते हैं तब हम coordinating conjunction को use करते हैं। दो main clauses क्या क्या होते हैं? वो क्लॉज जो कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होते हैं, जो कि एक दूसरे पे निर्भर नहीं होते हैं, वो दोनों सेल्फ सफिशिएंट होते हैं, उनको हम इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा हुआ है, उदय एंड सीमा वेर प्लेइंग क्रिकेट। तो यहाँ पे पहला चीज आप देखिए, उदय एंड सीमा, ओके, वेर प्लेइंग क्रिकेट। तो दिए हुए एग्जाम्पल में उदय एंड सीमा आर टू सब्जेक्ट्स, ये दोनों सब्जेक्ट्स हैं, ये दोनों नाउन भी हैं एंड सब्जेक्ट्स भी हैं। तो इनकी रैंकिंग इक्वल है ना? सो इट इंडिकेट्स इक्वल रैंक। सो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन एंड इज यूज्ड हियर। एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। She is the student who lives in Kerala and her relatives lives in Bangalore. तो यहाँ पे कंजंक्शन कौन सा यूज किया गया है? यहाँ पे कंजंक्शन and को यूज किया गया है। और यहाँ पे जैसे कि कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन में कहा गया है, दो इक्वल रैंक को जोड़ा जाता है। तो यहाँ पे दो क्लॉजेस है, दो क्लॉजेस इक्वल एंड इंडिपेंडेंट है। अगर इन क्लॉजेस को हम सिर्फ इसी तरह पढ़े, जस्ट फॉर एग्जाम्पल आई एम टेलिंग यू, शी इज द स्टूडेंट हु लिव्स इन केरला, फुल स्टॉप। ये सेंटेंस अपने आप में पूर्ण है, अपने आप में कंप्लीट है। इस सेंटेंस को पढ़ने के बाद या सुनने के बाद हमारे कानों को कुछ अधूरापन नहीं लग रहा है, ये सेंटेंस सुनने में स्मूथ लग रहा है। शी इज द स्टूडेंट हु लिव्स इन केरला। अगर हम दूसरा सेंटेंस पढ़े, हर रिलेटिव्स लिव्स इन बैंगलोर, ये सेंटेंस भी अपने आप में पूर्ण है, इंडिपेंडेंट है। तो अब आपको मतलब समझ में आया इंडिपेंडेंट क्लॉज किसको कह रहे हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे एंड ये दो इंडिपेंडेंट क्लॉज को जोड़ रहा है। यहाँ पे दो इंडिपेंडेंट क्लॉज कौन से दिए हुए हैं? शी इज द स्टूडेंट हु लिव्स इन केरला, it is the first independent clause. Second is her relatives lives in Bangalore. So this is the second independent clause. There are 7 types of coordinating conjunctions and उनको याद रखने के लिए हम एक ट्रिक यूज करेंगे और वो ट्रिक है fan boys. यहाँ पे आप देख सकते हैं fan boys. This is the trick that you have to remember the types of coordinating conjunction. So what is this fan boys? F stands for, A stands for and, N stands for nor, B stands for but, O stands for or, Y stands for yet, S stands for so. तो अगर हम इनकी गिनती करें तो ये टोटल 7 इन नंबर्स है। तो बेटर है ना, फॉर एंड नॉर येट सो, इस तरीके से याद रखना थोड़ा मुश्किल होता है। तो बहुत छोटा सा ट्रिक है, ये जो एक्रोनिम है फैन बॉयज, इसको आप याद रखें, आपको ये 7 टाइप्स के कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस याद होंगे। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल की ओर। हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। तो देखते हैं सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस क्या है। ये कह रहा है subordinating conjunctions are words that join and shows the relationship between the clauses that it joins. तो subordinating conjunctions वो word है जो कि दो clauses को जोड़ता है,
मैंने पहले एग्जाम्पल में आपको दिखाया ना कैसे दो क्लॉजेस जुड़ रहे हैं कंजंक्शन के द्वारा, लेकिन वो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के द्वारा जुड़ रहे हैं। पर सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस में क्या होते हैं, जो सेकेंड क्लॉज होता है वो डिपेंडेंट क्लॉज होता है। वो किस पे डिपेंडेंट रहता है, वो मेन क्लॉज पे डिपेंडेंट रहता है। इसको हम समझेंगे एक एग्जाम्पल के थ्रू। तो आगे पढ़ते हैं, यहाँ क्या लिखा हुआ है, इट स्ट्रेसेस ऑन द आइडिया इन द मेन क्लॉज मोर देन द वन इन द सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो ये सबसे ज्यादा जो मेन क्लॉज में आइडिया दिया हुआ है उस पे स्ट्रेस करता है, ना कि जो डिपेंडेंट क्लॉज में आइडिया दिया हुआ है। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। और एक चीज एग्जाम्पल देखने के पहले ये बोल रहा है द ट्रांजिशन ऑलवेज इंडिकेट्स अ प्लेस, टाइम और कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। तो जब भी हम सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन यूज करते हैं हमें ये पता होना चाहिए कि ये दो क्लॉजेस को जोड़ता है। तो वो दो क्लॉजेस किस तरह के क्लॉजेस होते हैं, एक होता है मेन क्लॉज, एक होता है डिपेंडेंट क्लॉज। वो डिपेंडेंट क्लॉज मेन क्लॉज पे निर्भर करता है, ठीक है। दूसरा चीज क्या है, ये जो मेन क्लॉज में जो आइडिया दिया हुआ रहता है वो उस पर ज्यादा फोकस करता है। तीसरी बात जो आपको याद रखनी है, ये जो ट्रांजिशन है वो ऑलवेज प्लेस, टाइम एंड कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप को बताता है। तो अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं इसका। आप एग्जाम्पल में देख सकते हैं पहला सेंटेंस, मेघना फेल्ड द टेस्ट बिकॉज शी डिड नॉट स्टडी। अब अगर हम इनको दो क्लॉजेस में बांटे, दो क्लॉजेस में डिवाइड करें तो कैसे करके डिवाइड करेंगे, मेघना फेल्ड द टेस्ट, तो ये हमारा पहला क्लॉज हो जाएगा। दूसरा क्लॉज है बिकॉज शी डिड नॉट स्टडी या शी डिड नॉट स्टडी, तो ये हमारा दूसरा क्लॉज हो जाएगा जो कि बिकॉज से जुड़ रहा है। ओके, तो अगर मैं कहूँ मेघना फेल्ड द टेस्ट फुल स्टॉप, तो ये एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है। ओके, जब मैं सेकेंड क्लॉज को यूज करूंगी बिकॉज शी डिड नॉट स्टडी, तो ये एक डिपेंडेंट क्लॉज है जो कि मेन क्लॉज दैट इज क्लॉज नंबर 1 पे डिपेंडेंट है। तो ये तो हमने पहला क्राइटेरिया जो सबऑर्डिनेट क्लॉज का है वो तो फुलफिल कर लिया। सेकंड क्राइटेरिया ये बोल रहा है इट स्ट्रेसेस मेनली ऑन दी मेन आइडिया गिवन इन दी मेन क्लॉज। तो यहाँ पे मेन आइडिया जो इंडिपेंडेंट क्लॉज में वो क्या है, मेघना फेल्ड इन द एग्जाम, तो ये यहाँ पे आइडिया दिया हुआ है। थर्ड क्या है, इट शोज द ट्रांजिशन ऑफ अ प्लेस, टाइम एंड कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। तो यहाँ पे इस सेंटेंस से हमें पता चलता है कि ये कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को बता रहा है। तो यहाँ पे इफेक्ट क्या है, बिकॉज शी डिड नॉट स्टडी सो मेघना फेल्ड इन द एग्जाम। यहाँ पे कॉज आपका हो गया कि शी डिड नॉट स्टडी, क्योंकि उसने पढ़ा नहीं था, इसीलिए उसका इफेक्ट क्या हुआ, शी फेल्ड इन द test or she failed in the exam. This is the first example. Let us proceed on to our next example. I am ready to heed to her demands provided she follows the rule. तो ये सेंटेंस बोल रहा है कि मैं उसके डिमांड्स को सुनने के लिए रेडी हूँ प्रोवाइडेड वो रूल्स को फॉलो करे। ठीक है, तो यहाँ पे दो क्लॉजेस क्या क्या हो गए, आई एम रेडी टू heed to her demands. So this is the first clause. Okay, and what is the second clause, provided she follows the rules. This is the second clause. तो पहला क्राइटेरिया अगेन हमने फुलफिल कर लिया, दो क्लॉजेस हमें पता चल गए, वन इज डिपेंडेंट क्लॉज, अनदर वन इज इंडिपेंडेंट क्लॉज। नेक्स्ट इज द मेन आइडिया स्ट्रेसेस द मेन क्लॉज। ओके, सो यहाँ पे क्या है, आई एम रेडी टू हीड टू हर डिमांड्स, मैं उसके डिमांड्स को सुनने के लिए रेडी हूँ। तो ये मेन क्लॉज जो दिया हुआ है इसका मेन आइडिया है, जिसपे कि सेकेंड क्लॉज जो कि कंजंक्शन सबऑर्डिनेट कंजंक्शन से हमने उसको जोड़ा है वो उसके थ्रू उस पर स्ट्रेस कर रहा है।
तो आपने देखा कि किस तरीके से हमने सबऑर्डिनेट क्लॉज को यूज़ किया है। अब यहाँ पे कुछ सबऑर्डिनेट क्लॉजेस देख लेते हैं किस तरह के और कितने सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं। तो ऑल्दो, व्हाइल, व्हेन, एज सून एज, अनलेस, प्रोवाइडेड, इस तरीके के और भी बहुत सारे सबऑर्डिनेट क्लॉजेस हैं जो कि उन क्राइटेरियाज को फुलफिल करते हैं। तो हमारे वो कौन कौन से क्राइटेरियाज हैं? फर्स्ट है मेन क्लॉज एंड डिपेंडेंट क्लॉज, जो कि मेन क्लॉज पर डिपेंडेंट रहता है। दूसरा, जो आइडिया मेन क्लॉज का होता है उस पर ज़्यादा स्ट्रेस करता है। तीसरा, जो ये सारे क्लॉजेस है वो किसी प्लेस, टाइम या कॉज एंड इफेक्ट के रिलेशनशिप को दर्शाते हैं। अब देखते हैं कि इनसे रिलेटेड एग्जाम्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपके स्क्रीन पे एक क्वेश्चन डिस्प्ले हो रहा होगा, हम उसके डायरेक्शंस को पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इन द क्वेश्चन गिवन बिलो अ फ्यू सेंटेंसेस आर गिवन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 सेंटेंसेस दिए हुए हैं जिनको आपको दिए हुए वर्ड, यहाँ पे क्या वर्ड दिया हुआ है? बट। तो इस बट से ये जो वर्ड दिया हुआ है इससे आपको 2 सेंटेंसेस को जोड़ना है जो कि ग्रामेटिकली एंड कॉन्टेक्चुअली सही बैठे। तो पहले हम सेंटेंसेस को पढ़ते हैं। वो 4 सेंटेंसेस क्या क्या है? पहला सेंटेंस बोल रहा है We teach our children to strive hard for their goals. हम अपने बच्चों को अपने लक्ष्य के लिए कड़ी मेहनत करने की शिक्षा देते हैं। दूसरा सेंटेंस है As parents, we give our children the best we can, provide them an excellent education and health facilities. माता पिता के रूप में हम अपने बच्चों को सबसे अच्छी शिक्षा देते हैं, उन्हें एक उत्कृष्ट शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करते हैं। तीसरा सेंटेंस बोल रहा है Never make them accept that failure is an inevitable part of the success. उन्हें कभी भी ये स्वीकार करना नहीं सिखाते हैं कि असफलता भी सफलता का एक अनिवार्य हिस्सा है। And the fourth sentence, to protect our children from various diseases, we give them all kinds of vaccination. अपने बच्चों को विभिन्न बीमारियों से बचाने के लिए हम उन्हें हर तरह का टीका देते हैं। तो 4 सेंटेंसेस तो अब आपको समझ में आ गया है। इन चारों सेंटेंसेस में से उन 2 सेंटेंसेस को हमें सही तरीके से बट जो वर्ड दिया हुआ है, जो कंजंक्शन दिया हुआ है, उससे जोड़ना है। तो वो 2 सेंटेंसेस कौन कौन से हो सकते हैं? क्या आप बता सकते हैं? मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर से बताइए। फिलहाल के लिए मैं आपको बताती हूँ कि इसका आंसर क्या होगा। तो जैसा कि हमने चारों सेंटेंसेस को पढ़ा है, उससे पता चलता है कि यहाँ पे इंडिपेंडेंट क्लॉज ये 2 हैं। वी टीच आवर चिल्ड्रन टू स्ट्राइव हार्ड फॉर देयर गोल्स, ओके, एंड एज पेरेंट्स वी गिव आवर चिल्ड्रन द बेस्ट वी कैन, प्रोवाइड देम एन एक्सेलेंट एजुकेशन एंड हेल्थ फैसिलिटीज। ये 2 इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हैं। बट यहाँ पे अगर हम देखें बाकी के 2 सेंटेंसेस, ये 2 सेंटेंसेस किसी इन दोनों सेंटेंसेस का कंटिन्यूएशन है। जो पहले 2 सेंटेंसेस मैंने आपको कहा, ये सेंटेंस नंबर 3 एंड सेंटेंस नंबर 4 सेंटेंस नंबर 1 एंड 2 का कंटिन्यूएशन है। तो ये सेंटेंस नंबर 3 एंड 4 को हमें बट के साथ जोड़ना है। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि बट का मीनिंग क्या है। बट वो वर्ड है जो कि स्टेटमेंट्स को कॉन्ट्राडिक्ट करता है। स्टेटमेंट्स को कॉन्ट्राडिक्ट करता है मतलब अगर पहला स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो सेकंड स्टेटमेंट नेगेटिव होगा, और अगर पहला स्टेटमेंट नेगेटिव टोन में है तो दूसरा स्टेटमेंट पॉजिटिव टोन में होगा। तो हम लोग यहाँ पे सेंटेंस नंबर 1 को पढ़ते हैं। वी टीच आवर चिल्ड्रन टू स्ट्राइव हार्ड फॉर देयर गोल्स। हम अपने बच्चों को अपने लक्ष्य के लिए कड़ी मेहनत करने की शिक्षा देते हैं। तो ये पहला सेंटेंस हो गया। अब इसको जोड़ने की कोशिश करते हैं बट के साथ। बट never make them accept that failure is an inevitable part of the success. ओके, तो क्या आपको लग रहा है कि ये सेंटेंस जुड़ रहा है? बट उन्हें कभी भी ये स्वीकार करना नहीं सिखाते हैं कि असफलता भी सफलता का एक अनिवार्य हिस्सा है।
मुझे तो लग रहा है कि ये दोनों सेंटेंसेस ग्रामेटिकली एंड कॉन्टेक्चुअली जुड़ रहे हैं, क्योंकि पहला सेंटेंस पॉजिटिव टोन में है एंड दूसरा सेंटेंस किसी नेगेटिव टोन की ओर इशारा कर रहा है, और दोनों ही गोल्स एंड सक्सेस ये कीवर्ड्स है जिससे हम इन दोनों सेंटेंस को रिलेट कर सकते हैं। तो देखा आपने किस तरीके से मैंने इसको सॉल्व किया। इसी तरह के सेंटेंस कनेक्टर्स एग्जाम में पूछे जाते हैं, और सिर्फ सेंटेंस कनेक्टर्स ही नहीं, अगर आप पैराजम्बल सॉल्व कर रहे हो, अगर आप क्लोज टेस्ट सॉल्व कर रहे हो, उन सब के लिए कंजंक्शंस का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया, प्लीज़ इसे लाइक करें, ऑनलाइन तैयारी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, और मेरे नए अपकमिंग वीडियोस के लिए प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। टिल देन, स्टे सेफ, वर्क हार्ड एंड गुड बाय।